बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेबे काठुआ शीत मध्य आसुछि भयंकर लघुचाप नुआ वर्ष हेब घनीभूत नुआ वर्ष आनी आसिब प्रबल वर्षा पुणी भयंकर वर्षार भिजिब सारा ओडिशा तेबे एमती किसी खबर पाणीपागर चांचल्य सृष्टि करिछि जानिबा संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे नाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजाय रखतांतो तेज आसंता डिसेम्बर 31 तारिख बेलू दक्षिण बंगोपसागर एक भयंकर घूर्णिफल सृष्टि होवार संभव रही जहाँ परवर्ती समय लघुचाप परिणत हो पारे पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेन्द्रनाथ पशुपालकों सूचना अनुसार जनवरी 3 तारिख बेलू यह दक्षिणर विषुवरेखा निकट में अन्य एक लघुचाप सृष्टि होवार संभव नथिबारु बंगोपसागर यह संभाव्य लघुचाप विशेष घनीभूत हो तेज यह सिस्टम सप्ताह पर्यंत दक्षिण बंगोपसागर स्थिर रहिबार संभव रही यार घनीभूत होबार तीव्रता व गतिपथ विषय बर्तमान ठारू आकलन करने संभव नुहे यह पूर्व इंडोनेशिया किंबा पश्चिम श्रीलंका आड़ को जापे तेज एबेठारू यह लघुचाप को नहीं विचलित होबार कौन आवश्यकता नहीं बोली प्रोफेसर पशुपालक परामर्श देते सेपटे आहरी 5 दिन थराइब बाघुआ शीतर कलबल हेबे राज्यवासी नुआ वर्षर आहरी असह्य हेब जार कोरापुट में भयंकर थंडा कांथ चट्टाण सबू कालुआ टाणी पांकी जमी बरफ पलटि जाऊँगी पदा को गले देह हाथ थरी जाऊँगी माघ आसनी हेले बाघुआ शीत जनजीवन को कलबल कलानी आगु को ए शीत आहरी असह्य हेब नुआ वर्ष जाए शीत प्रकोपरू निस्तार मिलबनी आगक भी जारी रही थंडा राज्य गत 2 सप्ताह हेब भीषण शीत लगी रही 8टी स्थान में रातिर तापमात्रा 10 डिग्री सेल्सियस तलक खसी जाऊँगी कोरापुट में भयंकर शीत अनुभूत होउछि रातिर स्वाभाविकठारू प्राय 8 डिग्री कमुछि तेज 28, 29, 30 बेलू उपकूल अंचल में पाग मेघुआ रही पारे फल तापमात्रा सामान्य कमिपे आसंता 2 दिन सामुद्रिक वायु प्रभाव जो वायुर बेग किछि बढ़िबो किंतु तापमात्रा कमिबनी 31 दक्षिण बंगोपसागर घूर्णिबलय पर यह घनीभूत हो लघुचाप हेब तेज जनवरी 2 तारिख बेलू ग्रीष्म रेखार दक्षिण गोलार्धरे आउ एक लघुचाप सृष्टि हो पारे तेज गोटे नुहे आसुछि दुईटी लघुचाप यह बंगोपसागर संभाव्य लघुचाप ठीक दक्षिण में रहिबो संभवतः यह अधिक घनीभूत हो फल बंगोपसागर लघुचाप अधिक घनीभूत होबार संभव रही तेज प्राय सप्ताह समुद्र रही यह बल गोटाई शक्तिशाली हो पारे 1 ରୁ 7 तारिख जाए पूर्व और केन्द्र ओडिशा रे रातिर तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 2 ରୁ 4 डिग्री कम रही पारे बोली पाणीपाग विभाग विस्तारित आकलन में कहुଯାଇଛି से ओडिशा विक्षिप्त स्थान में कुहुड़ी दृश्यमान हो पारे बोली आईएमडी आकलन करिछि 31 तारिख जाए ओडिशार किछि स्थान में रातिर तापमात्रा 5 ରୁ 10 डिग्री रही पारे सेभଳି ओडिशार विक्षिप्त स्थान में रातिर तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 3 ରୁ 5 डिग्री कम रही पारे बोली आईएमडी आकलन करिछि तेज कंधमाल कोरापुट रायगड़ा नयगढ़ गंजाम जगतसिंहपुर कटक ढेंकानाल अनुगुल और खोर्धार किछि स्थान में घन कुहुड़ी दृश्यमान हो पारे सेपरी आसंता काली और परदिन खोर्धा पुरी और जगतसिंहपुर में घन कुहुड़ी देखा पारे 30 बालेश्वर और गजपति में घन कुहुड़ी होबार आशंका रही तेज कोरापुट में 6 डिग्री झारसुगुड़ा में 7 राउरकेला 8 डिग्री सुंदरगढ़ नवरंगपुर में पारद 9 डिग्री रही पारे गतकाली कोरापुट में हाड़भंगा शीत होता एठारे रातिर तापमात्रा 4.8 रही 1969 डिसेम्बर 27 रे कोरापुट पारद सबुठार कम बा 3 डिग्री छुईला तेज आज शीत गत 15 वर्ष रेकर्ड भांगी 2011 मसीहा डिसेम्बर 27 रे 9 डिग्री 2012 डिसेम्बर 28 रे 9.2 डिग्री 2013 डिसेम्बर 16 रे 8.1 डिग्री 2014 डिसेम्बर 22 रे 6.4 डिग्री रही सेपरी 2020 डिसेम्बर 22 रे 6.6 रेकर्ड होता।